क्या आपको पता है कि अगर आप चने को 2 दिन तक फर्श पर फैलाकर छोड़ देते हो, जब वो सॉफ्ट हो जाए तो उसे लेकर चावल की तरह से अच्छी तरह से धो लेते हो, फिर उसे छान लेते हो और इसमें हल्दी नमक लगाकर 1 घंटे के लिए रेस्ट पर रखते हो। 1 घंटे के बाद इसे गरम-गरम बालू में डालकर या नमक में डालकर भून लेते हो। और इसी तरह से आप बहुत सारे चने को भूनकर अगर रख देते हो तो बारिश के दिनों में आपको खाने को मिल जाएगा सुपर टेस्टी एंड हेल्थी प्रोटीन से भरपूर रोस्टेड चना। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड फॉलो मी।